हेलो फ्रेंड, नमस्कार। एलोपैथिक मेडिसिन ज्ञान में आपका स्वागत है। आज हम बताने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। इस दवा को लेने से सूखी खांसी, जुखाम, गले में खराश जो भी समस्या होती हैं उससे राहत देता है। इसकी कम्बिनेशन की बात कर लें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथर्फन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोराफेनिरामिन मिलेट मिला हुआ है। कोरेक्स डीएक्स 2 दवाओं के मिश्रण से बना हुआ है। क्लोराफेनिरामिन मिलेट और डेक्सोमेथर्फन हाइड्रोब्रोमाइड जो कि सूखी खांसी से राहत देता है। क्लोरफेनिरामिन मिलेट एक एंटी एलर्जिकल है जो केमिकल मैसेंजर हिस्टामाइन के प्रभाव को रोकता है। डेक्स्ट्रोमेथर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एक खांसी दबाने वाला तत्व है जो मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देता है। इस दवा को फाइजर फार्मा कंपनी द्वारा बनाया गया है। इसकी एक्सपायरी डेट की बात कर लें तो इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट है नवंबर 2023 और इसका अक्टूबर 2025 एक्सपायरी डेट है। एमआरपी की बात कर लें तो 145 रुपये एमआरपी है। यह एक अल्कोहल फ्री सिरप है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर कर लें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।